अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आप लोग के साथ लेकर आई हूँ बहुत ही यूनिक सी चने माश की दाल की रेसिपी। बहुत से लोग इसे बनाते भी होंगे और बहुत से लोग शायद इसे नहीं भी बनाते होंगे, तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा मेरी इस मेथड से। बहुत ही सिंपल सी मेथड से और बहुत ही मज़ेदार की बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होती है। बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। आप लंच बॉक्स में भी इसे ले जा सकते हैं क्योंकि ये लिक्विड नहीं होती है, बिल्कुल भुनी हुई टाइप में ही बनती है। तो पराठे और रोटियों के साथ ये बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। आई होप कि आप लोग को पसंद आएगी। तो चलिए इस मज़ेदार सी दाल की रेसिपी को बनाना स्टार्ट कर दें। बट अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी दाल की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले हमें यहाँ पे दाल को पहले गलाना है, चने की दाल, क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो पहले चने की दाल को हमें भिगो के रख दिया था मैंने करीब आधे घंटे के लिए, और इसे अच्छे से धो के वॉश कर लिया है। करीब 100 ग्राम के लगभग मैंने यह दाल है, और इसे अच्छे से पानी से निकाल के वॉश करके हम इसे प्रेशर कुकर में से डाल देंगे, इसे ऐड कर देंगे इसे प्रेशर कुकर में। देन साथ ही साथ इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा अदरक का पेस्ट, थोड़ा सा लहसुन, यानी कि 1 चम्मच अदरक का पेस्ट, 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा सॉल्ट इसमें ऐड करना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे हरी मिर्ची करीब 8 से 10 मैंने हरी मिर्ची कट करके ली। अगर आपकी तेज़ वाली हरी मिर्ची है तो क्वांटिटी कम कर दीजिएगा, और अगर ज़्यादा तेज़ नहीं है तो आप इसे क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, पानी इसमें ऐड करना है, इतना ऐड करना है कि हमें दाल को गलाना है। बहुत ज़्यादा इसमें लिक्विड क्योंकि हमें दाल नहीं बनानी है, तो पानी की क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि हमें भुनी हुई दाल बनानी, ठीक है। तो यहाँ पर अब इसे प्रेशर दे देंगे। थोड़ा पहले 2 से 3 विसल लेके इसे गला लेते हैं थोड़ी तरी चने की दाल को। तो यहाँ पर ये देखिए प्रेशर आ चुका है, तो या आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए दाल जो है हमारी वो अच्छे से कुछ परसेंट से हो चुकी है। ये देखिए अच्छे से हो चुकी है फिलहाल। तो ये देखिए प्रेस कर रही है, ये देखिए गल गई है। बस इतनी ही हमें गलाना है। तो इसमें अब हमें क्या करना है, अब इसमें ऐड कर देंगे माश की दाल, धुली माश की दाल। इसे अच्छे से वॉश कर लिया है मैंने, और अब इससे हम धुली माश की दाल को भी इसमें ऐड कर देंगे। ये भी 100 ग्राम के लगभग है, ठीक है। तो इसमें दाल ये भी ऐड कर देंगे, और थोड़ा पानी वगैरह कुछ मत डालिए क्योंकि हमें भुनी हुई दाल बनाना है, कुछ इसमें ऐड नहीं करना है। अब बस दाल को डाल के थोड़ा सा 1 चम्मच यहाँ पे हम चाट मसाला ऐड कर देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल, बट इससे टेस्ट बहुत अच्छा अमेजिंग आता है दाल के अंदर, बहुत ही ज़बरदस्त सा टेस्ट आ जाता है। तो बस अभी इसमें चाट मसाला डाल देंगे। देन इसी पानी में ही हमें इसको गला लेना है, माश की दाल को भी, ठीक है। तो फिलहाल ये देखिए प्रेशर दे देंगे, और हम फिर से माश की दाल को भी इसी के साथ गला लेते हैं। बस जो वक्त लगेगा सिर्फ दाल गलाने में ही वक्त लगेगा, बाकी इसकी जो मज़ेदार सी दाल बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो फिलहाल ये देखिए दाल मेरी जो दोनों अच्छे से गल चुकी है। पानी जिसमें है ना, इसे हटाना जलाना नहीं है, क्योंकि अभी हम इसे पकाएंगे ना थोड़ी देर अभी और, तो उसमें ही ये पक जाएगी पानी में, इसी पानी में। हमें और कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए ये भी गल चुकी है ना। तो दोनों दालें हमारी अच्छे से गल चुकी हैं, इसे रख देते हैं आप साइड में। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पे पैन ले लेंगे। तो ये दाल बनती है देसी घी में। अगर आपका देसी घी नहीं है तो आप बटर या फिर ऑयल में भी बना सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन देसी घी में ही ये दाल बनती है। इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग, जो टेस्ट इसका खुल के आता है ना, वो देसी घी में ही आता है। तो एक यहाँ पे मैं 1 कप मैंने यहाँ पे देसी घी ले लिया था, और इसमें ऐड कर दिया थोड़ा सा ज़ीरा, 1 चम्मच के लगभग यहाँ पे ज़ीरा ऐड करें। ज़ीरा को हल्का सा चटकने देंगे। देन साथ ही साथ में हम यहाँ पे 2 सूखी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, और 1 अनियन है मैंने यहाँ पे फाइनली चॉप करके इस तरह से रख ली है, ठीक है। तो ये भी इसमें हम ऐड कर देंगे, और इसे थोड़ा सा कलर चेंज होने तक के लिए इसे हमें पका लेना है, ठीक है। ऑयल के साथ, ये सॉरी घी के साथ इसे हमें पका लेना है। और यकीन माने इतनी ज़बरदस्त ये बनती है ना देसी घी में, इसका टेस्ट बहुत मज़े आती है। बटर हो तो और भी ज़्यादा टेस्टी आ जाता है। तो उसमें साथ ही साथ बटर या घी में बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत अमेजिंग आएगा। और सच बताएं तो ये बच्चों को बहुत पसंद आती है। ये देखिए कलर इसका चेंज हो चुका है, बस यहीं तक हमें इसको पकाना है। अब हमें क्या करना है, जो हमने दाल अभी पका के बॉईल करके रखी ना, वो सारी दाल इसमें हम ऐड कर देंगे, ठीक है। थोड़ा सा मैंने इसमें से निकाल लिया, क्यों, क्योंकि ऊपर से मुझे डेकोरेट करना है, तो ऊपर से गार्निशिंग के लिए मैंने निकाल के रख लिया है। थोड़ा सा इसमें घी और जो प्याज, तली हुई प्याज को मैंने निकाल लिया था, और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। फिर हम ऐड कर देंगे इसमें कोरिएंडर लीव्स, यहाँ पे हरी धनिया, अगर आप नहीं है तो यहाँ पे आप कसूरी मेथी का भी यूज़ कर सकते हैं। और फिर अच्छे से मिक्स करके इसे एक बॉईल ले लेंगे, और फिर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। सो यहाँ पे कुछ भी ऐड नहीं करिएगा पानी वगैरह, क्योंकि हमें ड्राई वाली बना रहे हैं ना। तो इसे कवर करके कुछ देर हमें पका के गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे। तो थोड़ी देर पक जाएगा। देन उसकी जब ये पकने लगेगा, थोड़ी देर बॉईल इसमें आने लगेगा, देन उसके बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बॉईल आ रहा था, मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया। अब मैं आपको इसको डिश आउट करके दिखाती हूँ बस। चलिए इसे करते हैं डिश आउट। ये देखिए यहाँ पे ये हमारी दाल ज़बरदस्ती बन के रेडी है। ऊपर से मैं ऐड करी इसमें ऊपर से एक्स्ट्रा देसी घी, और जो मैंने बताया था कि देसी घी और प्याज जो तली हुई फ्राई का जो थोड़ा सा तड़का था वो मैंने निकाल लिया था, वो ऊपर से मैंने इसे गार्निशिंग कर लिया है। तो बहुत ही ज़बरदस्ती ये दाल बन के रेडी हो गई, वो भी कम इंग्रेडिएंट्स में, घर के इंग्रेडिएंट्स से, मौजूद इंग्रेडिएंट्स से ही बन के रेडी हो जाती है। हरी धनिया से गार्निशिंग कर लेंगे, और इसे टिफ़िन हो या लंच बॉक्स हो, आपको अपने हस्बैंड को लंच में, ऑफिस वगैरह में
देना हो या बच्चों के लिए टिफ़िन बॉक्स में देना है तो आप बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी है और हेल्थी भी है, बहुत ही मज़े की बनती है। पराठे वगैरह के साथ सब खाएँ, एन्जॉय करें, बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। रोटी ले लें या चपाती वगैरह के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो आई होप कि मेरी आज की ये दाल की रेसिपी आप लोग को अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ, वीडियो को फुल वॉच कीजिए, प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा। तो चलती हूँ, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।